मसूर की दाल खाने के 4 अद्भुत फायदे। नंबर 1, मसूर की दाल में फाइबर की अच्छी मात्रा होती है जो वजन नियंत्रण में मदद करती है। नंबर 2, मसूर की दाल में निरस्त्रेट होता है जो हृदय स्वास्थ्य के लिए अत्यंत उपयोगी होता है। नंबर 3, मसूर की दाल में मौजूद विटामिन सी गंभीर रोगों से लड़ने की क्षमता को बढ़ाता है। नंबर 4, मसूर की दाल में कार्बोहाइड्रेट्स की अच्छी मात्रा होती है जो शरीर को ऊर्जा प्रदान करती है।